यदि आपका भी स्किल टेस्ट है, टाइपिंग टेस्ट है, DSSB का टाइपिंग है, आपका एग्जाम आपका टाइपिंग टेस्ट का, तो देखिए DSSB ने एडमिट कार्ड आपके जारी कर दिए है। आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। कैसे आपको अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है, तो चलिए देखते हैं। तो देखिए DSSB online.nic.in पर जाने के बाद आपको करना है, यहाँ पे क्लिक करना होगा यहाँ पर आपको। तो देखिए आपका एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। सेकंड टाइप पीईटी स्किल टेस्ट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको देखिए टायर 1 का आपका रोल नंबर एंड यहाँ पे पोस्ट सिलेक्ट करके क्लिक टू जनरेट ई एडमिट कार्ड। जिनका भी स्किल टेस्ट 25 एंड 26 तारीख को है, पर्सनल असिस्टेंट, प्रोग्रामर एंड इन्वेस्टिगेटर, इनके एडमिट कार्ड जारी कर दिए गए हैं। ये एक इंफॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। थैंक यू सो मच।